वेलकम टू पांडे जी की रसोई। मैं हूँ सुनीता पांडे। तो आज हम लोग बनाएंगे काढ़ा। अदरक, तुलसी, काली मिर्च, लौंग। तो ये बारिश का मौसम चल रहा है ना, तो इस टाइम आप इसको बनाइए और पीजिए। एक तो सर्दी लोगों को जल्दी पकड़ लेती है, बारिश से हम भीग जाते हैं तो इसको बनाइए। और ठंडी भी आ रही है तो इसको आप सुबह शाम कभी भी बनाइए और पीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तुलसी के पत्ते और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, ये हम लिए हैं। दालचीनी, और ये हमारा है 12 से 14 काली मिर्च, ये हम लिए हैं 6 लौंग, और ये हमारा है गुड़, और ये हम लिए हैं पानी। तो ये हम अब इसमें पानी डाल देते हैं और हम गैस जला देते हैं। तब तक हम इसको ये डाल देते हैं इसमें। और ये हम डाल दिए काली मिर्च, ये देखिए दालचीनी, और ये हमारा है लौंग, और ये तुलसी के पत्ते हम इसमें ऐसे ही डाल देंगे। अब इसको हम कूट लेंगे अच्छे से। अभी कूट गया हमारा। अब इसमें हम इसको डाल देंगे। देखिए कितने अच्छे से खौल रहा। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच ये गुड़ का पाउडर है। अगर आपको मीठा ना पसंद हो तो नहीं डालिए, अगर शुगर हो तो नहीं डाल सकते हैं। इसको 5 मिनट अच्छे से पका लेना है। और इसके बाद हम ये इसमें डालेंगे नींबू। नींबू डालने से बहुत ही अच्छा स्वाद हो जाता है। मिनट हो चुका है, ये देखिए बहुत ही बढ़िया पक चुका है। तब इसको हम छान लेते हैं। अब इसको हम सर्व करेंगे। टेस्ट करते हैं। ये बहुत ही गर्म है, इसलिए हम स्पून के साथ टेस्ट कर रहे हैं। इसको पीने से नाक और गला एकदम खुल जाएगा। और सर्दी में तो इसको ज़रूर बनाइए और पीजिए। और हमारे कमेंट बॉक्स में हमको बताइए कि ये कैसा बना है। और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। थैंक यू।